जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम टू ऑल व्यूअर्स। एक दफ़ा फिर से अपने चैनल में आप सारे व्यूअर्स को वेलकम करते हैं। इंसेक्ट किलर या बग किलर्स जिसको कहा जाता है, इंसेक्ट किलर की बड़ी डिमांड आ रही होती है कि जी इंसेक्ट किलर के बारे में बताया जाए। इस वक्त अवेलेबल हमारे पास 2 या 3 ब्रांड है। आँखों का या जिसको इंसेक्ट किलर HK04 जो डिस्पोजेबल में, अगर आपको कुछ सस्ता सा वो लेना है काम चलाने के लिए तो वो भी अवेलेबल है। किरी किरी का अवेलेबल है, इसके अलावा नेशनल का अवेलेबल है। तो ये 3 ब्रांड है। इसके ऊपर एक ब्रीफ रिव्यू 3 से 4 मिनट का कोशिश करेंगे आपको करा रहे। सबसे पहले आँखों का जिसका HK04, ये क्यों सस्ता है और LED वाला क्यों कम वॉटेज का होता है। इसकी बग किलिंग कैपेसिटी जो होती है वो एज कम्पेयर टू किरी किरी या नेशनल कम क्यों है, क्योंकि एक तो ये है, एक तो ये चीज़ है, ज़हन नशी कर ले आप कि जितना पावरफुल वो होगा उस हिसाब से उसकी जो बग किलिंग कैपेसिटी होगी वो उस तरीके से इसके अंदर होगी। ये वाला जो आपको सामने नज़र आ रहा है ये 4 वॉट का है। ये फुल प्लास्टिक शेड में ये बना हुआ है। बेसिक इसका जो वो है, ये रिपेयरेबल बाद में नहीं है। इनकेस कोई ये ख़राबी इसके अंदर आ जाती है, इसके LED बल्ब्स होते हैं और LED बल्ब्स की सबसे बड़ी जो ख़राबी होती है वो ये होती है कि जनाब वो बाद में ठीक नहीं हो सकते। एक दफ़ा का ये सीन है कि एक दफ़ा आपने ले लिया, चल पड़ा तो चांद तक, ना चला तो शाम तक, वो वाला सीन इसका है। कीमत में ये कम है। ओवरऑल अगर आप उसको देखते हैं तो कीमत में ये कम है। 3000 के सुख मेरे पास ये डिस्प्ले के ऊपर मौजूद है। तो इसको अगर आप यहाँ पे आके देखना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पे आके इसको कर सकते हैं। उसके बाद आ जाती जी किरी किरी। किरी किरी एज इट इज़ वो आपने देखे होंगे कई सारे मशहूर ब्रांड, हर आइटम के हवाले से कुछ ना कुछ मशहूर ब्रांड है। डॉलिन्स कपड़े जिस वक्त पाकिस्तान में मशहूर है, इसी तरीके से सिंगर का गीज़र मशहूर है, सिंगर का सेविंग मशीन मशहूर है। तो ओवरऑल हर चीज़ का अपना एक ब्रांड होता है। उस हवाले से वो किसी भी मुल्क के अंदर या दुनिया के अंदर वो अपना नाम बनाते हैं। तो किरी किरी के हवाले से हम बात करते हैं। किरी किरी एक मशहूर ब्रांड है। बग किलिंग या इंसेक्ट किलिंग के हवाले से जो हम बात करते हैं, ये भी 30 वॉट का है। लेकिन इसके अंदर जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये है कि वो ये रिपेयरेबल है। आप 15 वॉट भी चला सकते हैं और अगर आप चाहते हैं तो आप इसका 30 वॉट वाला जो वो है वो भी ऑन कर सकते हैं। दोनों इसके अंदर आपके पास वो ऑप्शन इसमें मौजूद है। तो किरी किरी इस वक्त 7500 का, 7500 रुपये का ये यहाँ पे हमारे पास डिस्प्ले के ऊपर मौजूद है। इसको यहाँ पे आप आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। इसके अंदर सबसे जो अहम बात होती है वो ये है कि जी इसकी जो वो है, एक तो ये है कि इसके अंदर केमिकल यूज नहीं होता, टॉक्सिक गैस ये नहीं जोड़ता, हैवी ड्यूटी है और इसको आप रिपेयर कर सकते हैं अगर इन केस इसके अंदर कोई खराबी आ जाती है। साल की कंपनी इसके ऊपर आपको वारंटी भी दे रही है। तो कोई भी मसला हो तो आप इसको अपनी जो वारंटी है वो क्लेम करवा सकते हैं। 7500 का ये भी डिस्प्ले के ऊपर हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। तो इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। नेशनल का 30 वॉट ये भी इस वक्त हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। इसको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके अंदर जो सबसे वो बात है, एक तो पोल्यूशन फ्री है, दूसरा ये है कि इसके अंदर कोई शोर नहीं होता, नो नॉइस, और लो पावर कंजप्शन भी है। 30 वॉट का है, ठीक है। 30 वॉट का इसके अंदर भी मशहूर चीज़ वो ये है कि 15-15 वॉट दोनों आप अलग से यूज़ कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आपको उस हवाले से नहीं होनी चाहिए। इस हवाले से बड़े बेहतर तरीके से बेहतरीन ये चलेगा। तो इसके अंदर आप ये चीज़ें कर सकते हैं। ये भी 7500 का यहाँ पे हमारे पास डिस्प्ले को मौजूद है। तो इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। ये थे हमारे पास इंसेक्ट किलर। अब जो आयरन है इसके हवाले से आपको मजीद अपडेट इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में देते हैं। थैंक यू।